तो गाइस आज हम देखेंगे कि इस डाइकिन एसी का डस्ट गार्ड कैसे क्लीन करना होता है। कभी कभी एसी में बहुत साउंड होता है, तो पहले जो डस्ट गार्ड है हम उसको क्लीन करेंगे। उसके बाद जो साउंड होता है वो बिल्कुल ठीक हो जाता है। ठीक है, तो डस्ट गार्ड को ओपन करने के लिए आपको ऐसे एसी को पकड़ना होगा, दिया इसको ऐसे ऐसे खींचना होगा तो एसी ओपन हो जाएगा। अब देखिए इधर, देखिए कितना डस्ट यहाँ पर है, बहुत सारा डस्ट है इधर। तो डस्ट गार्ड को खोलने के लिए आपको ऐसे खींचना होगा और इस तरह का डस्ट गार्ड ओपन हो जाएगा, खुल जाएगा। इस तरह का दो डस्ट गार्ड होता है, तो एक और है दूसरा वाला, ये दूसरा वाला डस्ट गार्ड है। तो इसी में बहुत सारा डस्ट है, अंदर बहुत सारा डस्ट है, तो हम इसको ब्रश से क्लीन करेंगे। इसको ब्रश से क्लीन करना होता है। यहाँ पर एक फिल्टर होता है, इसको भी आप निकल सकते हो, ऐसे निकालना होगा। निकल गया, यहाँ पर भी है, इसको निकल गया। तो इसको हम इस तीनों चीज़ को, मतलब इस चार चीज़ को हम बहुत ही अच्छे से क्लीन करेंगे। उसके बाद इसके अंदर फिट करेंगे और जो यहाँ पर डस्ट जमी है इसको हम किसी से मदद से मतलब ब्रश की मदद से हम इसको क्लीन करेंगे। तो आप क्लीन करने के बाद अब इसका साउंड चला जाएगा। तो हम इस डस्ट गार्ड को जो बाल्टी के अंदर हम ऐसे ऐसे करेंगे तो क्लियर हो जाएगा। देख सकते हो ये क्लीन हो गया, एक साइड क्लीन हो गया। फिर से इसको ऐसे करना होगा, ये भी क्लीन हो जाएगा। तो हम इसको करके फिर से आएंगे। तो हमने इस डस्ट गार्ड को क्लीन करके यहाँ पर लगा दिया है। तो अब एसी जो क्लीन साउंड करेगा, कोई घर घर मतलब कोई वाइब्रेशन वाला साउंड नहीं करेगा, क्योंकि ऐसा ही होता है बेसिकली। इसका फिल्टर में प्रॉब्लम होता है। अगर फिल्टर मतलब डस्ट गार्ड क्लीन करके बाद भी आप कोई प्रॉब्लम आता है तो इसका मतलब इसका मशीन में कुछ प्रॉब्लम है। आप सर्विस सेंटर और किसी रिपेयर के पास जाइए और इसको खुलकर ठीक कर देगा। लेकिन बेसिकली ऐसा ही होता है कि इसमें प्रॉब्लम आता है, डस्ट जम जाता है जिसके कारण साउंड आता है। ठीक है।